असलकुम डेयर व्यूवर्स आपके फेवरेट तिबी इंफॉर्मेटिव चैनल दारुल हिकमत से मैं हूं प्रोफेसर शबीर अहमद हमारा आज का टॉपिक है पुदीने के आठ करिश्माती फायदे पुदीना और इसकी चटनी आज भी बर सगैर पाको हिंद में गर्मियों के मौसम में रोजाना बनाई जाती है खास तौर पर गर्मी के मौसम में दोपहर के खाने के साथ इसे खाने वाले जानते हैं कि ये सब्जी सिर्फ खाने का जायका ही नहीं बढ़ाती बल्कि इसके अंदर मौजूद अद्वियाती खूबियां इन्हें कई बीमारियों से बचाकर भी रखती हैं इस वीडियो में पुदीने के हम आठ ऐसे अद्वियाती फायदे शामिल कर रहे हैं जो कई बीमारियों के खिलाफ आपके मददगार साबित होते हैं और आपको डॉक्टर से बचा कर रखते हैं मगर आपने अभी तक अगर हमारे चैनल दारुल हिकमत को सब्सक्राइब नहीं किया तो बरए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताके आपको इसी किस्म की सबसे पहले पर पुदीना के अंदर ऐसी खूबियां हैं जो गर्मी से पैदा होने वाली बीमारियों के खिलाफ हमारी बॉडी में ढाल बन जाती हैं अगर आप एक गिलास पानी में थोड़ा पुदीना रोस्ट किया हुआ जीरा यानी तवे पर थोड़ा सा गर्म करने से जीरा रोस्ट हो जाता है आधा नींबू और नमक डालकर अच्छी तरह शेक कर लें और इसे पी लें तो पेचिस समेत पेट के जुमला अमراض में आपको राहत मिलेगी दूसरे नंबर पर अगर किसी को हिचकी लग गई हो खत्म ना हो रही हो तो पुदीने के 10 से 15 पत्ते आहिस्ता आहिस्ता चबा लें ये हिचकी को खत्म कर देंगे और आपके मुंह के जायके को भी खुशगवार बना देंगे। तीसरे नंबर पर है पुदीना के पत्ते चबाना खास तौर पर खाने के बाद इसे चबाना आपके स्टॉमिक सिस्टम यानी निजामे इन्हजामे में हैरत अंगेज़ तौर पर बेहतरी लाता है और आपका खाना जहां जल्द हजम हो जाता है वहां ये पेट पर भारी पन पैदा नहीं होने देता। चौथे नंबर पर पुदीने में एंटीबैक्टीरियल खूबियां भी शामिल होती हैं, और इसके पत्ते चबाने से मुंह से आने वाली बू जो बैक्टीरिया के बायस पैदा होती है खत्म हो जाती है और मुंह के जरासीमों को मुंह में बीमारी पैदा करने से रोकती हैं नंबर पर लेकिन अगर आप दोपहर को मजबूरन घर से निकल रहे हैं तो निकलने से पहले पुदीने का जूस पी लें यह आपके जिसम के दर्जा हरारत को नॉर्मल रखेगा और शदीद मौसम को इस पर असर अंदाज नहीं होने देगा छठे नंबर पर है मौसम गर्मा में पेट खराब होना आम बात है क्योंकि जरासीम इस मौसम का सहारा लेकर हमारे मैदे में खराबी पैदा करते हैं और उल्टी कै और मतली की कैफियत पैदा कर देते हैं लेकिन ऐसी सूरत में पुदीने का कहवा इस्तेमाल करें और इस कावे में थोड़ी दार चीनी और मेथी दाना डालकर इस्तेमाल करें उल्टी और मतली खत्म हो जाएगी सातवें नंबर पर है खुश्क पुदीना काली मर्च हींग इन चीजों को आप बारीक पीस कर इसका चूर्ण बनाकर रख लें और उसे दिन में थोड़ा खाना शुरू करें तो ये पेट के जुमला अमराज को खत्म करेगा और अगर पेट दर्द में इसे खाएंगे तो ये दर्द को जादुई तौर पर खत्म कर देगा आठवें नंबर पर है धूप की वजह से अगर चेहरे की जिल्द जल गई है तो पुदीने को पीस कर पेस्ट बना लें और उस पेस्ट को चेहरे पर मल कर खुश्क होने तक लगा रहने दें ये जिल्द पर जलन के को खत्म कर देगा और जिल्द को तरोताजा बना देगा अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हर वक्त ताजा पुदीना मौजूद रहे तो इसे अपने घर के गमलों में उगा लें और अगर उसे फ्रिज में रखना हो तो आधा गिलास पानी का भरकर पुदीने की टहनियों को इसमें भिगोकर फ्रिज में, कर में महफूज करें इस तरीके से आप पुदीना तीन से चार दिन तरोताजा रख सकते हैं मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये इंफॉर्मेटिव वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आप इसी किस्म की मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स जरूर कीजिएगा इजाजत चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए तिबी टॉपिक के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज